हेलो गाइस, दिस इज़ दीपक। मैं आप सभी के लिए आज लेकर आया हूँ लाइट और साउंड। आप लोगों को साउंड टेस्टिंग भी करके दिखाया जाएगा और आपको साउंड टेस्टिंग होने के बाद जज करके बताना है कि साउंड कैसा है कमेंट बॉक्स में। और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ध्यान दो। സൗണ്ട് കേട്ട് ഒത്തിരി പൊന്നു കിട്ടോ നോക്കാം അങ്ങോട്ട് പൊന്നു जैसे कि मैं आप आज को टेस्टिंग भी देने वाला हूँ। आप लोग सुन लिया, कैसा लगा आपको जज करना है और कमेंट बॉक्स में बताना है।